अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कल यार गाड़ी बहुत परेशान की मेरे को, अचानक फार्म से आने के टाइम। तो मैं अभी यहीं खड़ा हूँ मैकेनिक की शॉप पे। तो अभी देखते क्या है क्या नहीं है। ये है हमारी एवेंजर। क्या लग रहा है आलम भाई? करंट छोड़ रहा है भाई। करंट का तो लग रहा है, लेकिन ये प्लग का इशू है कि क्या है? करंट के इस पार अभी हमारे जो मैकेनिक भाई है ये बोल रहे करंट का प्रॉब्लम है, और ये होगा नहीं क्योंकि करंट का जो वायरिंग का काम होता है वो स्पेशली दूसरे होते हैं जो उनका प्रॉपर एम्पियर मीटर लगा के पूरा सब फ्यूज़ व्यूज़ कॉइल वॉइल चेक करते। तो अभी यहाँ से तकरीबन 2-2.5 किलोमीटर है, चलो वहाँ जाके चेक करा दे, फिर वहाँ से अपडेट देता हूँ। एक्चुअली जो वायरिंग का काम है ना, ये बहुत बड़ा सर का दर्द काम है। वो नॉर्मल काम आधे घंटे में होता है, वायरिंग का काम में 2-2 घंटा चले जाता है। ये तो अपन जा रहे हैं अभी ग्रैंड रोड, क्योंकि करंट का प्रॉब्लम हो रहा है। इसके पहले आप लोग सुने होंगे, तो वहाँ जाके मैं चेक करा लेता हूँ। नहीं तो ये बहुत बड़ा सर का दर्द रहेगा हाईवे पे, क्योंकि यहाँ सिटी में टाउन में अपने को मैकेनिक्स अवेलेबल हो जाते, लेकिन जब आप लोग हाईवे पे चलते हो तो ये बहुत तकलीफ हो जाती है, कोई मिलता नहीं। और कल रात में तो मैं फंस ही चुका था। अभी आ गया हूँ यहाँ पर ऑटो इलेक्ट्रिशियन पे। ये वायरिंग का काम जो है भाई मिल भी गया हमारे को। अगर भाई बोलेंगे टाइम लगेगा तो मैं गाड़ी को छोड़ के चला जाऊँगा, क्योंकि मेरे को दूसरे भी काम है यहाँ पर। जैसा कि आप लोग को बोला था मैं दिखाता हूँ। यहाँ के लिए कहीं के लिए स्टैंड लेने का, मोबाइल स्टैंड। तो मोबाइल स्टैंड लेने का तो मैं ग्रैंड रोड पे ही हूँ, तो यहाँ से अपने को मिल जाएगा। आजू बाजू देखता हूँ जाके मैं अभी पैदल, अगर इसमें टाइम लगता है तो फिर स्टैंड लेके फिर इसको स्टैंड फिट भी कर देंगे अपन लोग। जो मेरे को डाउट था वही हुआ, इसका CDI का भाई बोल रहे CDI का इशू है, और CDI अवेलेबल रहता नहीं है। तो अभी देखते हैं किसके पास अवेलेबल है, या तो चोर बाहर जाके मैं ट्राई करता हूँ, नहीं तो फिर कुछ अपने मैकेनिक से कांटेक्ट में उसको ट्राई करता हूँ, देखता हूँ, उसको लगा के चेक करके देखते हैं। देखो कभी कभी ऐसा भी होता है। अपने एक पुराने मैकेनिक है जिलानी भाई, तो वायरमैन ने भी बोल दिया कि CDI का इशू है। और अपने जो भाई इसके पहले मैंने मैकेनिक को दिखाया था, तो उन्होंने भी बोले कि वायरिंग का इशू है। तो अभी मैं जिलानी भाई के पास आया, जिलानी भाई उसको चेक किया अच्छे से। वायरमैन ने भी चेक किया, पहले जो मैकेनिक थे वो भी चेक किए थे, अपना आलम भाई, लेकिन जिलानी भाई इसको अच्छे से चेक किए। बोले CDI भी बराबर है, पाटला कॉइल भी बराबर लग रहा है, तुम्हारा प्लग का प्रॉब्लम लग रहा है। मैं पहले से बोल रहा था इन दोनों को पता था कि प्लग का भी इशू हो सकता है, प्लग देख लो। तो बोले प्लग का नहीं है भाई, करंट का है, तो CDI का इशू था। तो अभी जिलानी भाई बोले कि दोनों प्लग ले आओ, 90% चांस है हो जाएगा। तो अभी मैं जाता हूँ, प्लग परचेज़ करता हूँ, प्लग डालता हूँ। पूरा दिन आज इसी में चले गया भाई। अस्सलाम वालेकुम रहमान भाई, 2 एवेंजर का प्लग दे दो। और बस यार, ये 2 बॉश के प्लग परचेज़ किया हूँ। अभी इसको जाके देते, ये लोग फटाफट फिट करें तो अपने को रिजल्ट मालूम पड़े कि मतलब क्या इशू आ रहा है। भाई क्या लगता है, चांसेस है भाई? हाँ चांसेस है कि हो जाएगा। ठीक है, आप डालें, देखें, बिस्मिल्लाह अल्लाह का नाम लें। क्योंकि ये पहले से नहीं है, कल शाम से मतलब एकदम है ना ज़्यादा हो गया था। अच्छा एक चीज़ बताएं मेरे को, प्लग शॉर्ट रहता है तो हल्के एक्सीलेटर में मतलब करंट छोड़ पकड़ करेगी, स्पीड में नहीं करती है लेकिन? ज़्यादा स्पीड में नहीं। ओके ओके। फाइनली गाड़ी कंप्लीट हो गई है, और अभी मिस फायरिंग कर रही नहीं है, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ मैं। और ये हमारे जिलानी भाई का बहुत बहुत शुक्रिया। इसके अंदर पुराना प्लग भी निकाल के दे दिए, क्योंकि बोले भाई इसको भी साफ़ करके रखाओ, कभी इन केस हाईवे में कभी हुआ ऐसा तो आप इसको इंस्टॉल कर देना। जिलानी भाई बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि आपसे पहले 2 जान तो इसको ना ही कर दिए थे, कोई CDI बोल दिया था, कोई क्या बोल दिया था। तो थैंक यू वेरी मच सर। तो अभी गाड़ी कंप्लीट हो गई है, मैं निकलता हूँ अभी यहाँ से, क्योंकि मेरे को अभी ग्रैंड रोड जाने का स्टैंड लेना है, और उसके बाद इफ्तारी भी लेने का है। लेमेंटन रोड की काफ़ी दुकान पे मैंने चेक किया, लेकिन वहाँ कहीं भी नहीं मिला जो मेरे को मिलना चाहिए था। एंड बहुत सी मतलब मिल रहे थे, अच्छे क्वालिटी के मिल रहे थे, मेटल्स में भी थे, लेकिन मेरे को थोड़ा एक्सचेंज चाहिए था कि जो थोड़ा फेस की तरफ था वहाँ पे। बाकी एक दुकान है अभी ग्रैंड रोड में, वहाँ मैं चेक कर लेता हूँ, नियर अली भाई प्रेम जी। ये अभी एक मेरे समझ में आया है कि मैं काफ़ी मार्केट भटक चुका हूँ, और इसका थोड़ा कैसा है ना, ये थोड़ा इसमें स्पेस है, मतलब ये एक्सटेंड होता है इन द सेंस ये एक्सटेंड है, मतलब थोड़ा बड़ा है।
इसको अगर अपन लोग यहाँ से फिट भी कर लेंगे तो थोड़ा ये ऊपर तक का आ जाएगा, ये ऐसा। जाने तो अभी क्या करेंगे। सो इसमें कैसे है ना, थोड़ा बहुत है ना व्लॉग कर सकते हैं, लेकिन अभी इसको एक चीज़ ये देखने का है कि इसका बैक कैमरा, क्योंकि ये लगेगा मोबाइल तो ये फ्रंट पे आएगा, स्क्रीन फ्रंट पे रहेगी, लेकिन ये जो कैमरा है, कैमरा यहाँ से दिखता है कि नहीं दिखता है तो ही ब्लॉगिंग हो पाएगी, नहीं तो नहीं हो पाएगी। वो चेक कर लेता हूँ, अगर समझ में आया। जो इसके पहले देखे थे वो उसका बैक साइड कैमरा का इशू हो रहा था, तो अभी एक ये है जो ओपन है, लेकिन ये बहुत शॉर्ट है, और उसके पहले वाला थोड़ा था एक्सटेंड था उसमें। देखते इसको मैं ट्राई करता हूँ मैं। एक्चुअली टाइम भी नहीं है, अभी इफ्तारी का टाइम भी नज़दीक हो गया और मेरे को घर पे भी निकलना है। भाई ये कितने में देंगे आप? ये 250। अरे मत करो सर, गरीब लोग हैं हम लोग। 250 का है। अच्छा 150 ले लो, चलो डन। नहीं 150 का, 150 में ये वाला होगा। हाँ 150 का ये ले लो तो 150 180 का, बस लास्ट आपके लिए 180 का ये वाला दे दूंगा। ये 180 बड़ा डंडी है इसका, लंबा। लेकिन ये चाहिए नहीं मेरे को। हाँ तो भाई वो तो माल ऐसा मसाला है ना। दे दो ना भाई, चाहिए बड़ा बड़ा नहीं। ये दे दो, इसको पैक कर दो। कंपनी का भी लगा ये सर ने 200 रुपीज़ में दिए। उसके एलन की कहाँ है बेटा? एलन की मैं दे रहा हूँ। पहले मेरे को एलन की दिखा। इसमें नहीं है, अभी तुमने लिए थे ना, उसको लूज़ किए थे। तो अभी इसको अपन लोग यहाँ लगा रहे, और यहाँ से कुछ ऐसा दिखेगा लगने के बाद। उसको सेट करना पड़ेगा, वो मैं बाद में सेट करता हूँ। सो गाइस ये फिट हो गया है अभी मैं इफ्तार रोज़ा खुलने के बाद जब एक छोटा सी स्मॉल राइड लूँगा तो मैं उसमें बताता हूँ इसका व्यूज़ कैसे आ रहा है।